और अमरीकी रियासत न्यूयॉर्क में बर्फानी तूफान की वजह से इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। क्रिसमस के बाद आने वाला एक ताकतवर बर्फानी तूफान शुमाल मशरक़ के अमरीका को अपनी लपेट में ले रहा है, जिसके बायस सफरी मंसूबों में शदीद खलल पड़ रहा है। हुकाम का कहना है पेशगोइयों के मुताबिक हालिया बर्फबारी की लहर गुज़िश्ता 3 बरसों में होने वाली सबसे ज़्यादा बर्फबारी हो सकती है। महकमा मौसमियात के मुताबिक तूफान के पेश नज़र कई इलाकों में 2 से 4 फीट तक बर्फ पड़ने के इम्कानात हैं। लोग गैर ज़रूरी सफ़र से परहेज़ करें।